Assalamualaikum dear students, I am your English teacher Miss Iram Naz. Hope you all are fine and doing well at home. Please stay at home and stay safe. Make sure that you all follow all the safety measures regarding coronavirus. Wash your hands, sanitize your hands, use disinfectant and maintain social distancing. It's my humble request to all the parents to please make sure that your child do your work neatly and very nicely. Before starting our lecture, time and again, aap logon ko bataya gaya hai ke these are the two books that would be studied in class 2, Broadway course book and Broadway workbook. Now you have to please make sure to understand that is book mein se comprehension part and the grammatic part will be tested and Broadway workbook में से comprehension part test नहीं होगा, आपके papers में नहीं आएंगे, only the grammatic part will be tested. So make sure कि आप इन दोनों books पे focus तो रखें, लेकिन इस पे ज़्यादा और इस पे सिर्फ grammatic part पे focus रखना है. Today we will read unit number 2 from the Broadway workbook. Now let us start our today's lecture, week 10. Today we will do unit number 2, page 12 and page 13. Before starting our lecture, I will request all the parents to make sure ki aapke bache upar date and day zarur mention karein. Unit number 2, the 10th boy, daswan ladka. Before starting my lecture, I will please make sure that I will introduce you all the characters in the story. There are main three characters in the story. Number one, it is Rehan. Next, there are his 9 friends. And the next character is a farmer. Let us begin the story and I hope that I will be able to understand the story properly. There were 10 friends in a village. It was a hot summer morning. So they decided to go for a swim in the river. Ek din 10 bacche, 10 dost ek gaon mein se jaate hain. Kahan jaate hain? Swimming karne jaate hain river mein, because it is hot summer that day. The water was nice and cool. There was no one else around. Rehan, the leader of the group, said, "We should be careful. Let's hold hands when we get into the water and let's stay close to the bank." Un 10 friends mein se ek friend tha Rehan, jo ki us group ka leader tha. Usne kaha, उसने एक रूल बनाया कि हम जब भी रिवर में जाएंगे, जब भी हम पानी में जाएंगे, हम एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे, होल्ड हैंड्स, अब हाथ पकड़ेंगे और हम रिवर के किनारे, जो रिवर बैंक होता है, जो रिवर साइड होता है, वहां पे रहेंगे. द 10 बॉयज गॉट इन टू द रिवर होल्डिंग हैंड्स, बट सून दे लेट गो ऑफ देयर हैंड्स. दे स्प्लैश्ड अराउंड and played happily in the water for a while. When they climbed onto the bank, Rehan said, "We did not hold hands all the time. We were not careful. Let's find out if all 10 of us are safe." Jab wo 10 boys jaate hain river ke andar holding hands, वेरी सून, बहुत जल्दी क्या होता है, खेलने के दौरान वो ये चीज़ भूल जाते हैं जो उन्होंने रूल बनाया था कि वी विल ऑलवेज होल्ड आर हैंड. लेकिन जैसे ही वो खेलते हैं और इन्जॉय करते हैं, जब व्हेन दे कम टू द रिवर बैंक, रेहान कहता है कि हमने उस रूल को फॉलो नहीं किया था. मैं ये देखना चाहता हूँ कि हम 10 के 10 फ्रेंड्स क्या सेफ हैं या नहीं. Rehan made his friends stand in the line. He then began to count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Where is the 10th boy? Rehan ne kya kiya? Apne tamam friends ko is tarah line mein stand karwaya aur count karna shuru kar diya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
A farmer was watching them. रेहान परेशान हो गया. रेहान क्यों परेशान हो गया कि हम तो 10 गए थे लेकिन इस लाइन में कितने बॉयज नजर आ रहे हैं? 9. A farmer was watching them. एक किसान उनको खड़ा होके देख रहा था ये सारी एक्टिविटी. He asked Rehan to join the line. उसने रेहान से क्या कहा कि आप इधर लाइन में खड़े हो जाएं. And he counted. और उन्होंने काउंट करना स्टार्ट किया अगेन. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. There you are. All of you are safe. जब फार्मर के कहने पे रेहान ने लाइन को ज्वाइन किया तो ऑटोमेटिकली जो लाइन थी वो बन गई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. रेहान said to the farmer. रेहान ने क्या कहा किसान को? Thank you, sir. You helped me. You helped us find the missing friend. आपने हमारी मदद की कि हमारे जो मिसिंग फ्रेंड था, जो खो गया था फ्रेंड, वो मिल गया. जैसे आपने ये स्टोरी पढ़ी, ये बेसिकली अगर इसको एक छोटे से स्टोरी को इसको समराइज करें, इस स्टोरी में ये कहा जा रहा है कि एक 10 फ्रेंड्स जाते हैं रिवर में नहाने, टू स्विम, टू एंजॉय द समर मॉर्निंग. सो व्हाट हैपेंड, उनका जाने से पहले उनके लीडर रेहान ने एक रूल बना देते हैं कि वी विल ऑलवेज होल्ड आवर हैंड्स. लेकिन जैसे ही वो वाटर में जाते हैं वो ये रूल भूल जाते हैं. क्योंकि रेहान लीडर था तो उसको परेशानी हो रही थी कि हम केयरफुल नहीं थे, तो हमारा कहीं ना कहीं कोई बच्चा, कहीं ना कोई फ्रेंड हमारा गुम तो नहीं हो गया. सो व्हाट हैपेंड, ही मेक अ लाइन एंड काउंट. जैसे ही वो काउंट करता है वो देखता है कि एक बॉय लेस है. देयर आर ओनली 9 बॉयज, वेयर इज द 10th बॉय, दसवां लड़का कहाँ है? फिर क्या होता है, ऑल ऑफ द सडन ये सारा एक्टिविटी एक फार्मर देख रहा होता है, एक किसान देख रहा होता है, और किसान फिर जब रेहान को लाइन में खड़ा करवाता है, व्हाट हैपेंस, ऑटोमेटिकली वो 9 की लाइन 10 में कन्वर्ट हो जाती है. रेहान फार्मर को थैंक यू करता है कि उसने हमारी मिसिंग फ्रेंड को ढूंढा. नाउ वी विल डू लर्न टू रीड. दीज आर 6 क्वेश्चंस जो कि आपके पेज नंबर 13 पे आपको नजर आएंगे. एग्जैक्टली आपने इसको फिल करना है और उसके बाद आपने साथ साथ करना है. मैं सिर्फ आपके लिए ये 3 करूँगी और रिमेनिंग 3 आपने खुद से करवाना है बच्चों को, और उनको अंडरस्टैंडिंग करवानी है हर लाइन की कि बेसिकली क्या पूछा जा रहा है एंड व्हाट विल बी द आंसर. नंबर 1, द टेन फ्रेंड्स वेंट फॉर, कहाँ. कंप्लीट द सेंटेंस कि 10 फ्रेंड्स जो थे वो कहाँ गए थे. वेंट फॉर क्या, दे वेंट फॉर स्विमिंग. यस, दे वेंट फॉर स्विमिंग, वो नहाने गए थे. क्वेश्चन नंबर 2, व्हेन दे गॉट इनटू द वॉटर, जब वो पानी में गए, द फ्रेंड्स नंबर ए फॉरगॉट व्हाट रेहान टोल्ड देम, रिमेंबर्ड व्हाट रेहान हैव टोल्ड देम. क्या उन्होंने याद रखा था या भूल गए थे? गए थे या याद रखा था? हाथ पकड़ना, थिंक एंड टेल मी द करेक्ट आंसर. यस, इट्स ऑप्शन नंबर ए, दे फॉरगॉट व्हाट रेहान टोल्ड देम. आप यहां पे जरूर रीड कीजिएगा कि आपने आंसर टिक करना है, सर्कल करना है या आपने अंडरलाइन करना है. यहां पे आपको इंस्ट्रक्शन दी गई है. क्वेश्चन नंबर 3, द फ्रेंड्स, जो फ्रेंड्स थे, enjoyed their swim, उन्होंने enjoy किया, did not enjoy their swim, उन्होंने enjoy किया था या did not enjoy किया था. Yes, they enjoyed their swim. Next question 4, 5, 6 आप बच्चों से खुद करवाइएगा and make sure कि वो अगर कोई help की ज़रूरत है तो वो पीछे से इस story को again understand करके read करके यहाँ से answer को tick. जी डियर स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये यूनिट नंबर 2 और उसके एक्सरसाइजेस समझ आ गई होंगी एंड आई होप कि आप इसको बहुत अच्छी तरह सॉल्व कर लेंगे. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.